विच एप्पल वॉच टू परचेस इन 2021, सीरीज 3 और एसी। हेलो, आपके लिए कौन सी एप्पल वॉच अच्छी है? आइदर एप्पल वॉच सीरीज 3 और एप्पल वॉच एसी हम इस वीडियो के अंदर डिस्कस करने वाले हैं। तो कुछ कुछ सेगमेंट्स के अंदर वीडियो को डिवाइड किया है, जिस सेगमेंट्स के अंदर हम इन वॉच के बारे में सब कुछ जान लेंगे। सो द फर्स्ट सेगमेंट इज फिजिकल अपीयरेंस एंड सॉफ्टवेयर अपडेट्स, लेट्स कंपेयर। Apple Watch SE is available in two display sizes, that is 40mm display and 44mm display. It also has a retina display and the display size of this watch is 30 times larger than Series 3's. These are the dimensions, that is the weight, case width, depth, height, width of SE. Now let's talk about Series 3. It is available in two display sizes, that is 38mm and 40mm. It also features the same retina display. This is the AR version of Apple Watch Series 3 from Apple Safari's browser. Now let's talk about the dimensions of this watch. Let's now discuss about software updates. जो Apple Watch Series 3 है वो 4 साल पुरानी watch है और साथ में उसका जो latest OS है उसके अंदर watch OS, that is watch OS 7. Since it is a 4 years old watch, तो there are chances कि Apple is going to discontinue this watch in this year. Also the latest update, that is watchOS 8, I doubt ki wo watchOS update bhi Apple Watch Series 3 ke andar aayega. For now talk about Apple Watch SE. To jo Apple Watch SE hai wo just 6 or 7 months purani hai and it is expected to last for around 4 to 5 years. To ab pakad ke chalo ki isko watchOS 12 aur last watchOS 13 tak updates milta hi rahega. Second segment is ki jab aap Apple Watch khareedoge to aapko Apple Watch ke box ke andar kya kya milega, that is what's inside the box. A quick reminder, aapko travel adapter saath mein nahi milne wala, but that is power adapter. Aapko wo aapka purana koi bhi adapter hoga Apple Watch ka ya iPhone ka, aapko wo use karna padega ya fir aapko new Apple ke store se, Apple ki website se order karna padega online. For both these watches you get the aluminium case, regular sport band and 1 meter magnetic charging cable inside the box. थर्ड सेगमेंट कलर अवेलेबिलिटीज। अभी मैं एक शॉर्ट क्लिप प्ले करूंगा जिसके अंदर आपको देखने मिलेगा कि किन किन कलर्स के अंदर एप्पल वॉच सीरीज 3 और एप्पल वॉच एसी हमको खरीदने के लिए मिलती है। लेट्स सी द क्लिप। एप्पल वॉच सीरीज 3 इज अवेलेबल इन टू कलर्स, दैट इज इन सिल्वर एंड स्पेस ग्रे, एंड एप्पल वॉच एसी इज अवेलेबल इन 3 कलर्स, इन गोल्ड, स्पेस ग्रे एंड इन सिल्वर। जो फोर्थ सेगमेंट है जो हम अभी कंपेयर करने जा रहे हैं, दैट इज हेल्थ फीचर्स। ये दोनों Apple Watches के तो हमें कौन कौन से हेल्थ फीचर्स पैक करके दिए जाते हैं वाया एप्पल, लेट्स कंपेयर देम। Both watches measures heart rate, gives notification about irregular heart rate and notification about high and low heart rate. Other than the health features, there are few additional features as well. Let's compare them. Apple Watch Series 3 has altimeter, emergency SOS and no fall detection and no international emergency calling. SE has additional features like always on altimeter, fall detection, noise monitoring, compass, emergency SOS and international emergency calling. ये है हमारा sixth segment, इसके अंदर हम compare करने वाले storage और processor ये दोनों watches का। अभी here's a sneak peek, जो Apple Watch SE का जो processor है, it is 2 times faster than the processor of Series 3. Apple Watch Series 3 has dual core S3 SiP processor and 8GB of internal storage, while Apple Watch SE has 32GB internal storage and dual core S5 SiP processor. Seventh segment, this is another important one. इसके अंदर हम compare करने वाले about the tech specs of both these watches. अभी मैं दो screenshots share करूंगा Apple की website से, जहां से हमको देख के मालूम पड़ जाएगा कि इन दोनों watches के अंदर कौन कौन से tech specs हैं. Let's start. These are few features or tech specs found in Apple Watch Series 3 and Apple Watch SE. You can take their screenshot and read them later. Eighth segment is most important, that is battery life. Before I tell you everything, मेरे को एक बात बतानी है कि जो Apple Watch Series 3 है उसके अंदर fast charging नहीं है और जो Apple Watch SE है उसके अंदर fast charging है, जैसे ही Apple Watch Series 6 के अंदर मिलती है।
अभी आपको मोस्ट इंपॉर्टेंट बात बताता हूँ। अगस्त 2018 के अंदर एप्पल ने एप्पल वॉच सीरीज 3 के साथ ऑल डे बैटरी लाइफ टेस्ट किया था, जिसमें एप्पल को क्या मालूम पड़ा कि जो एप्पल वॉच सीरीज 3 है उसकी जो बैटरी लाइफ चलती है वो 18 आवर्स तक चलती है। अभी 18 आवर्स तक चलती है, दैट इज ओके, बट कीप दिस वन थिंग इन माइंड कि ये 3 और 4 साल पुरानी वॉच है एप्पल वॉच सीरीज 3, तो हो सकता है कि इसकी बैटरी लाइफ जो आपको डिलीवर्ड होगी वो कम होगी, 18 से ज्यादा नहीं होगी। आपको हो सकता है इसको दिन में एक बार या 2 दिन में एक बार चार्ज करना ही पड़े। अभी सेम टेस्ट ऑल द बैटरी लाइफ टेस्ट किया था एप्पल ने अगस्त 2020 में एसी के साथ, तो उनको ये मालूम पड़ा कि जो उसकी बैटरी लाइफ थी वो 18 आवर्स तक चलती है, और वो भी जेफ विलियम सर ने इवेंट के अंदर बताया ही था। एंड वन मोर इम्पोर्टेंट थिंग इज कि जो एप्पल वॉच एसी का सेलुलर प्लस जीपीएस वाला वर्जन है उसकी जो बैटरी लाइफ रहेगी ना वो कम रहेगी एज कम्पेयर टू एप्पल वॉच एसी जीपीएस वर्जन। अभी आप सोच रहे होंगे कि जीपीएस क्या है और सेलुलर प्लस जीपीएस क्या है, तो वॉच द नेक्स्ट क्लिप। आपका आईफोन आपके एप्पल वॉच के साथ ब्लूटूथ से कनेक्टेड रहना चाहिए और हमेशा आपके साथ रहना चाहिए। अगर ऐसा हो रहा है और आप अगर फोन कॉल अटेंड कर पा रहे हो जब आपका आईफोन आपके एप्पल वॉच के साथ है, दैट इज नोन एज जीपीएस वर्जन। जीपीएस वर्जन अवेलेबल है एप्पल वॉच एसी के अंदर और सीरीज 3 के अंदर। वन थिंग, जो सीरीज 3 है उसके अंदर सिर्फ और सिर्फ जीपीएस वर्जन आता है, सेलुलर प्लस जीपीएस वर्जन नहीं आता है। नाउ व्हाट इज सेलुलर प्लस जीपीएस वर्जन? अगर आप कोई दूसरे रूम में हो और नो मैटर अगर आपका आईफोन आपके एप्पल वॉच के साथ कनेक्टेड है ब्लूटूथ के वायर और नॉट, अगर आप दूसरे रूम में और आपका आईफोन दूसरे रूम में और आपको उस पर कॉल आ रहा है, तो आप इजीली अपने एप्पल वॉच से कॉल अटेंड कर सकते हो विदाउट मूविंग एंड गोइंग टू द अदर रूम टू गेट योर आईफोन। ये होता है सेलुलर प्लस जीपीएस मॉडल के अंदर। और ऐसा क्यों होता है? क्योंकि जो आपको जो सेलुलर वाला वर्जन होता है ना एप्पल वॉच का, उसके अंदर एक ई सिम आता है जिसको आप कनेक्ट कर सकते हो, चालू करवा सकते हो वाया योर कैरियर्स लाइक जियो, एयरटेल और वी। ऐसा हो सकता है। तो दिस वॉज द मोस्ट बेसिक डिफरेंस बिटवीन जीपीएस प्लस सेलुलर मॉडल्स एंड जीपीएस मॉडल। अभी कीप वन थिंग इन माइंड, जो सेलुलर वाले मॉडल होते हैं ना उसकी प्राइसिंग थोड़ी सी ज्यादा होती है। अभी कितनी ज्यादा होती है नेक्स्ट वीडियो में हम देखेंगे। इफ यू आर समवन जिनको वो फीचर्स चाहिए जो सेलुलर वॉच वाली प्रोवाइड करती है, जैसे कि फोन कॉल उठाना है और वॉच इज नॉट कनेक्टेड, या आप किधर बाहर हो, किधर जा रहे हो और फोन घर पे भूल गए हो तो आपको फोन कॉल उठाने के लिए वो वॉच अगर चाहिए उस टाइप की, तो आप फिर थोड़ा सा आपको ज्यादा अमाउंट स्पेंड करना पड़ेगा। This is the pricing for Apple Watch Series 3 for 38mm device and 42mm device. Here's the pricing for Apple Watch SE, 40mm for GPS and GPS plus cellular model and 44mm display size for GPS and GPS plus cellular model. Conclusion, that is final part of this video, which watch to go for? सीरीज 3 और SE। मैं एक रिकमेंडेशन देना चाहता हूँ कि स्पेंड वंस अ गुड अमाउंट एंड गो फॉर SE, क्योंकि ये जो वॉच है ना SE के लॉन्ग टर्म चलने वाली है, एटलीस्ट 3 साल या फिर 4 साल तो ये वॉच रहने ही वाली है मार्केट में, और इसको वॉच वॉस 12 और 13 तक का अपडेट आने ही वाला है। अगर आप बात करते हो सीरीज 3 की, तो मोस्टली ये जो वॉच है ये इस साल से डिसकंटिन्यू हो जाएगी जैसे सीरीज 7 निकल जाएगी, और जैसे सीरीज 7 निकल जाएगी तो देख लेना SE का कुछ ना कुछ प्राइस ड्रॉप हो जाएगा, और साथ ही साथ में दिवाली और अलग अलग फेस्टिवल्स आगे आएंगे तो Amazon या Flipkart की Apple की वेबसाइट पर भी कुछ ना कुछ सेल पक्का होगी, तो हो सकता है कि उस टाइम पे आपको SE का जो प्राइस है वो कुछ कम मिल जाए, मे बी 5, 6 और 7 थाउजेंड, तो उस टाइम पे आप SE ले सकते हो। या फिर अगर आप 1 साल या फिर 6, 7, 8 मंथ्स और रुक सकते हो, तो वेट टिल देयर इज अ सिग्निफिकेंट प्राइस ड्रॉप एंड गो फॉर SE। ये लॉन्ग टर्म वॉच है और बहुत अच्छी वॉच है। सो थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग दिस वीडियो। वी हैव डिस्कस्ड विच वॉच टू गो फॉर, आइदर एप्पल वॉच SE और एप्पल वॉच सीरीज 3। सो थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग दिस वीडियो। फॉलो ऑन इंस्टाग्राम, फॉलो ऑन ट्विटर, फॉलो ऑन फेसबुक, सब्सक्राइब टू अवर चैनल, शेयर दिस वीडियो। थैंक यू, मीट यू इन द नेक्स्ट वन।